अब आप लोगों के लिए कैट एंड काउ पोज किए जाएंगे, जिससे आपके आपके बूढ़े होने से रोका जाता है। आप लोग इस अभ्यास को कैट एंड काउ पोज को करते हैं तो बूढ़े होने से रुकते हैं। कैसे? आपके रीढ़ की हड्डी मजबूत हो पाती है, समय के साथ आपके झुकाव नहीं आते, आप लोग स्वस्थ रहते हैं। कैट एंड काउ पोज के लिए क्या करेंगे? नाभि को देखेंगे, फिर ऐसे आएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 6 5 4 cat and cow pose, 3 2 1 रिलीज, रिलैक्स करेंगे।